नमस्कार दोस्तों, ये सर हमारे पास में आए हैं। इनका नाम भी नहीं लेंगे हम, और इंदिरा नगर से आए हैं हमारे पास में। इनको बॉडी में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है, पैर में बताए थे पेल्विक में एक फ्रैक्चर हो गया था, उसका भी मैनेजमेंट कराया है। आज हमारे पास में आए हैं कि इनका शोल्डर स्टिफ बहुत ज़्यादा है, नेक में थोड़ी प्रॉब्लम है और लोअर बैक में थोड़ी प्रॉब्लम है। शोल्डर स्टिफनेस का ही ऑलरेडी मैनेजमेंट करा रहे हैं, फिजियोथेरेपी करा रहे हैं किसी डॉक्टर साहब से, उनका भी हम नाम नहीं लेंगे। और अभी हमारे पास में आए हैं कि स्पेशल मैनेजमेंट के लिए सर का कहना है कि कुछ स्पेशल हमारे साथ कर दीजिए। स्पेशल मैनेजमेंट में हम कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट इनका करेंगे जो ये चाहते हैं, और कपिंग थेरेपी लास्ट में हम मसल्स को रिलीज़ करने के लिए इनके शोल्डर का करेंगे। शोल्डर को उठा करके दिखाइएगा सर। हाँ, बस इससे ज़्यादा नहीं उठता नहीं। अच्छा, साइड में उठा के दिखाइएगा, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, नीचे करिए, उसके बाद साइड में उठाइए। बस लगभग ये 90 डिग्री से नीचे तक का है। एक बार खड़े हो जाएंगे सर, पीछे की तरफ घूम जाइए, इस हाथ को पीछे घुमा करके दिखाइए जितना आप लेके जा सकते हैं। सीधे गर्दन नहीं झुकाना, ठीक, इतने तक आ रहा है। राइट को उठाइए, राइट यहाँ तक आ रहा है, ठीक, बैठिए। अभी जो हम देख रहे हैं सर का नेक में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है, ये क्रीज बता रही है, यहाँ पे वीकनेस है, और इसके नीचे C5, C6 और C7, T1 के पास में इधर हम्प बना हुआ है। स्टिफनेस इधर बहुत ज़्यादा है, मुझे पल्पेट करने से स्टिफनेस बहुत ज़्यादा लग रही है। रेंज ऑफ मोशन इनका काफ़ी कम है, इससे ज़्यादा नेक नहीं जा रहा है। आफ्टर कैरोप्रैक्टिस हम दोबारा देखेंगे नेक का मूवमेंट इनका। फ्लेक्शन तो हो जा रहा है, एक्सटेंशन में काफ़ी ज़्यादा नेक स्टिफ है ड्यू टू दिस हम्प एंड दिस स्टिफनेस। छींकने खांसने पे कोई दर्द तो नहीं आता आपको? ठीक, आराम से लेटेंगे सर, आपको कुछ भी नहीं करना है। अभी मैं C2 का मोबिलाइजेशन कर रहा हूँ, जस्ट रिलैक्स, आपको कुछ भी नहीं करना है। एक लंबी सांस लीजिएगा, छोड़िए, बस रिलैक्स। पेट के बल लेटिएगा सर का मिडिल और लोअर सर्वाइकल का मोबिलाइजेशन कर रहे हैं। एकदम आराम से रहेंगे, आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स, यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग। इसको ढीला छोड़िए, एक लंबी सांस लीजिए सर, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, बस रिलैक्स रिलैक्स। सर्वाइकल का किया मैनेजमेंट, यहाँ से यहाँ तक का मैनेजमेंट किया है। सर का रेंज देखेंगे पहले से काफ़ी बेटर हो गया, जो नेक घूम नहीं रही थी अभी घूमने लगी। नीचे करिए, वेरी गुड, फिर से नीचे करिए। अभी आपको ये सर्वाइकल तक का बताइए कैसा फील हो रहा है? पहले से तो बहुत रिलैक्स है, पहले पेन नहीं था, पेन अभी भी नहीं है, बट पहले इतना मूवमेंट नहीं हो रहा था जो अभी मूवमेंट हो रहा है। जी जी, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ गई, ऐसे फ्लेक्सिबिलिटी मेरी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। सर का थोरेसिक स्पाइन का हम मोबिलाइजेशन कर रहे हैं, आपको कुछ भी नहीं करना है, एकदम रिलैक्स रखना है। थोड़ा सा लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, रिलैक्स। लंबी सांस, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, गुड, रिलैक्स। करवट लेके उठिए, एकदम आराम से लेटना है सर। गर्दन बीच में करिए, नेक को बीच में करिए, हाँ, 1 मिनट का बस काम है, रिलैक्स लेटिएगा। अभी हम देख रहे हैं सर की शॉर्टनिंग हो रखी है इधर लेफ्ट साइड में, लेफ्ट लेग की, इसको कंफर्म कर रहे हैं। हाँ जी, ये कंफर्म शॉर्टनिंग है, PI इलियम है, इसका मेजरमेंट करेंगे। क्या करना, जस्ट रिलैक्स, बस रिलैक्स। इस हाथ में दर्द है, शोल्डर में, ठीक है, छोड़ दी, शोल्डर छोड़ दिए। लंबी सांस, ढीला छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए, लंबी सांस, ढीला छोड़िए, ठीक, पेट के बल लेटिए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए। करवट लेके उठिए। अभी स्पाइन का हमने मैनिपुलेशन किया, सर का फीडबैक चाहते हैं, कैसा अभी लग रहा है सर? पहले से बहुत अच्छा लगा, ठीक लग रहा है। अभी इसके बाद में अभी शोल्डर का करेंगे, शोल्डर में स्टिफनेस बहुत ज़्यादा है, थोड़ा मैं मैनिपुलेशन करूँगा, उसके बाद में फिर कपिंग करूँगा। अभी हम सर का शोल्डर का मैनेजमेंट करने जा रहे हैं, जिसमें शोल्डर स्टिफ है, मैंने अभी मैनिपुलेशन किया है। उसके बाद में अभी डायनेमिक कपिंग करेंगे। बिफोर द ट्रीटमेंट हम असेस कर रहे हैं। इस हाथ को पीछे मोड़ करके दिखाइएगा सर, जितना आप मोड़ सकते हैं। थंब को ऐसे रखिए, गुड, ढीला छोड़िए, ये राइट का आ रहा है, ठीक,
मोड़, हाँ नीचे करिएगा, लेफ्ट को मोड़ करके दिखाइएगा कितना आ रहा है, लेफ्ट यहीं तक आ रहा है। लेकिन इस हाथ से पकड़ के नहीं करना है सर, इसका सहारा ले लेंगे फिर फायदा क्या? जबरदस्ती करूँगा तो नहीं तो बस ठीक, छोटी ठीक। राइट का यहाँ पर आ रहा है, लेफ्ट का इधर है, लेफ्ट का एकदम सक्रम तक है, थोड़ा ये जबरदस्ती कर रहे हैं तो ऊपर आ रहा है। बिफोर ट्रीटमेंट असेसमेंट है, आफ्टर ट्रीटमेंट हम देखते हैं सर का कैसा रहता है। बैठिए, डायनेमिक कपिंग कर रहे हैं, थोड़ा सा इसमें दर्द होगा सर, वैक्यूम से हम खींचते हैं और जहाँ जहाँ कप लगाएंगे वो रेड हो जाएगा, 2 से 3 दिन में अपने आप चला जाएगा। अभी भी रेड होना शुरू हो गया क्योंकि यहाँ पे ब्लड फ्लो थोड़ा सा बढ़ जाता है, और स्टैटिक कपिंग जब करेंगे तो वो ब्लड की वजह से लैग भी हो सकता है। पोस्ट कपिंग सर का असेसमेंट कर रहे हैं। प्री में हमने देखा था, पोस्ट अभी हम देख रहे हैं। राइट का यहाँ आता है, ठीक है, लेफ्ट का यहाँ आ रहा था, अभी हम देख रहे हैं आफ्टर ट्रीटमेंट। खड़े करिए सर, करिए, और उठाइए, और उठाइए, और उठाइए, और उठाइए, वेरी गुड, और उठाइए, हम यहाँ तक आ गए। यहाँ पे आ रहा था, आफ्टर ट्रीटमेंट इतना इम्प्रूवमेंट हुआ। पॉज कर हम चेक कर रहे हैं, उठाइएगा सामने, ऊपर उठाइए, ये बियॉन्ड ईयर चला गया सर का, कान के ऊपर चला गया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। साइड में उठा करके देखिए, साइड में उठा करके देखिए, वेरी गुड, और उठाइए। ये 90 डिग्री से नीचे था, मैंने वीडियो में लेते समय भी बोला था कि बिलो 90 था, अभी ये 130 से भी ऊपर है, 120 डिग्री के आसपास, 120-30 डिग्री के आसपास। चलो सकते हैं, ये 150 से अबव जा रहा है, शोल्डर एब्डक्शन 150 से अबव है। पहले जब हम ट्रीटमेंट कर रहे थे 90 डिग्री के आसपास था, इतना था, अभी इतना हो गया। बैठिएगा सर। हम पोस्ट ट्रीटमेंट सर का फीडबैक लेना चाहते हैं। आज हमारे पास फर्स्ट डे आए सर, हमने एक सिंगल विजिट ट्रीटमेंट किया और कोई मेडिसिन हम यूज़ नहीं करते हैं, कोई स्टेरॉइड नहीं यूज़ करते हैं, कोई पेन किलर नहीं करते हैं, नेचुरल तरीके से काम किया। सिंगल विजिट का सर का हम फीडबैक लेना चाहते हैं। कैसा लग रहा है सर आपको? मुझे अच्छा लग रहा है, मेरे हाथ का मूवमेंट अच्छा है, और बाकी जो हमने काम किया उसका कैसा? गर्दन में भी अच्छा खासा रिलैक्स है, और पीठ की तरफ से हल्कापन है काफी। कितने % बेटर लग रहा है आपको एक विजिट में? 80-90% सर को रिलीफ है एक सिंगल सेशन के बाद में। अच्छा, आपका एक परमिशन चाहिए सर, क्या ये वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? हाँ, सोशल मीडिया पे यूज़ कर सकते हैं? मुझे भी लिंक दे दीजिएगा। ठीक, थैंक यू सर।